देख सकते गाइस, हमारे इधर कल रात मतलब परसों से बारिश चल रही है। और जो भी व्यक्ति एमपी से आ रहा है वो बिल्कुल ही मत आए। मतलब महाराष्ट्र के अंदर एंट्री होंगे ना तो भर भरा के पानी है, और पानी तो है ही। पर मैं एक बात कह रहा हूँ मैं, नागपुर में एंट्री करेंगे ना, पूरा पानी भरा है। मतलब 3 दिनों से पानी चल रहा है, कंटिन्यू बारिश चल रही है, देख सकते गाइस। जो मैं अभी हम मेरे घर का कुआं दिखा था आपको, वो पहले कितना था अभी कितना है बारिश की वजह से। 1 मिनट। मेरे घर का कुआं कितना भरा हुआ है, आप अंदाज़ा लगा लिया अभी कितना पानी होगा, देख सकते हैं। इस पर वो पानी नहीं दिखा सकता। आज का व्लॉग मैं अभी समाप्त करता हूँ।